जिनको कोई जिम्मेदारी नहीं है जिनको पार्टी ने कोई प्रमुख पदों पे नहीं रखा ऐसे एक नेता ने अली अलीजाना प्रकाश अम्बेडकर साहब के बारे में वंचित बहुजन आघाड़ी के बारे में कुछ वक्तव्य किया ये वक्त है ये वक्तव्य इसलिए गंभीर है क्योंकि जो सूरत हाल है जो मौजूदा हालात है और उसमें वंचित बहुजन आघाड़ी जो आग्रह कर रही है ये उसके विपरीत है यह भटकाने वाला स्टेटमेंट है पूरा देश जानता है कि सोनिया गांधी जी राहुल गांधी जी और खुद खरगे जो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो बीजेपी के रडार पर है ईडी के रडार पर है और इनको ईडी के समन्स जारी हुए हैं और ये ईडी की इंक्वायरी के, के पूरे दायरे में आते हैं लेकिन हमने कभी नहीं कहा कि इनको ईडी का दबाव है इसलिए ये अलायंस नहीं कर रहे हैं हमने कभी इनको नहीं कहा कि इनको ईडी इनसे जो चाहती है वो फैसले करवा रही है या नरेंद्र मोदी और अमित शाह ईडी की बंदूक लगाकर इनसे ये फैसले करा रहे हैं वरना जहां पे ये सत्ता में रहे हैं जो मध्य प्रदेश में पांच साल पहले इनको सत्ता मिली थी जिनकी सत्ता तोड़कर भाजपा ने वहां सत्ता बनाई थी उनके साथ वहां के लोगों की हमदर्दी थी जो राजस्थान छत्तीसगढ़ में ये सत्ता पक्ष में थे लेकिन फिर भी वहां पर इन्होंने रीजनल पार्टीज को दिगर तबका को साथ में नहीं लिया तो हमने कभी नहीं कहा कि ये ईडी के दबाव में वहां पे अकेले लड़े और हार गए और भाजपा को उन्होंने सत्ता सौंप दी इन तीनों राज्यों में लेकिन जहां पर ना दलित समाज ना मुस्लिम समाज कोई परेशान नहीं था एक भी मॉब लिंचिंग नहीं थी एक भी दलित अत्याचार की घटना नहीं थी ऐसे तेलंगाना में लेकिन ये राहुल गांधी सोनिया गांधी और पूरी कांग्रेस आकर पूरी ताकत झोंक देते हैं और वहां की नॉन बीजेपी सरकार को हटाने में ताकत लगाते हैं और अपनी सत्ता के तीन राज्यों को वो खुशी खुशी हार जाते हैं लेकिन हमने कभी नहीं कहा कि नरेंद्र मोदी और अमित शाह ईडी के दबाव में इनसे यह करा रहे हैं यह सीधे बीजेपी को सत्ता सौंप रहे हैं सीधी सी बात है के जिनके पीछे दो पांच परसेंट समाज नहीं है ऐसे अंबेडकरवादी कहलाने वाले नेता भाजपा के साथ जाकर केंद्र में मंत्री पद लेते हैं तो जिनके पीछे बड़ी तादाद में समाज है वंचित तबकात है बहुजन वर्ग है अगर वो चाहे तो क्या भाजपा में नहीं जा सकते उनके लिए तो कोई अंकुश नहीं है अगर प्रकाश अंबेडकर साहब तय कर लेंगे अगर वंचित बहुजन आघाड़ी तय कर लेगी जबकि हम देख रहे हैं कि कांग्रेस और एनसीपी के लोग खुलेआम भाजपा को मदद कर रहे हैं भाजपा में जा रहे हैं अपनी पार्टियों को तोड़कर अजीत पवार भाजपा में गए हैं एक नाथे खोके लेकर सरकार बनाने का आरोप जिनपे कर रहे हैं उनकी सरकार का बहुमत जब भाजपा को स्पष्ट करना था अशोक चौहान समेत ग्यारह कांग्रेस के विधायक पूरी तरह अपसे रहे थे ये बीजेपी को मदद नहीं है इन पर कोई सवाल नहीं पूछेगा लेकिन सत्ता की दलाली जो शब्द कहना नहीं चाहिए लेकिन सत्ता की दलाली करने वालों को जो भड़वा या भड़वेगिरी कहते हैं वो भड़वेगिरी कर कर अपने अलीशान महल खड़े की वाली नेताओं को मेरा कहना है आप अपने महलों से बाहर निकल कर देखो वंचित बहुजन आघाड़ी के साथ अली जनाब प्रकाश अम्बेडकर साहब के साथ जो लाखों की तादाद में उनकी रैलियों में उनकी सभाओं में वंचित समाज बहुजन समाज मुस्लिम समाज बड़ी तादाद में शिरकत कर रहा है मुस्लिम समाज के साथ साथ गरीब मराठा जगह जगह पर उनका स्वागत और इस्तेमाल कर रहा है उनसे उम्मीद लगाए बैठा है इन रैलियों की संख्या अगर आपको नजर नहीं आ रही होगी तो आप अपनी आंखें जांच लीजिए और अगर आपकी आंखें आपको दिखा नहीं रही है तो आइए हमारा चश्मा लेके लगा कर देखिए हमारे ऐनक लगाइए शायद तुमको ढंग से नजर आए और अगर फिर भी नजर नहीं आ रहा है तो इसका मतलब है कि आपके दिमाग में कोई केमिकल लोचा है आपके दिमाग आपको सही राह नहीं बता रहा है या तो आप पगला गए हैं या तो आप सड़क गए हैं वैसे महाराष्ट्र के अंदर पूना में एरोडा की है पागलखाना अगर कहें तो वहां पर बेड बुक करा दें वैसे भी साइकेट्रिस्ट क्षेत्र से वाबस्ता रहे हैं हम आपका इलाज भी करा देंगे आपका बेड भी बुक करा देंगे इसलिए मुझे कांग्रेस के नेताओं को कहना है कि अगर आप वाकई भाजपा को हराना चाहते हैं तो महाराष्ट्र के आम आवाम को जाके पूछिए कांग्रेस का जो सदियों से मतदार रहा है वो वोटर चाहता है कि इस बार वंचित बहुजन आघाड़ी को साथ लिए बिना कांग्रेस ने अलायंस नहीं करना चाहिए ये आम कांग्रेस का वोटर कांग्रेस से उम्मीद रख रहा है कि वो वंचित को साथ ले। लेकिन हम जानते हैं मेरे जैसे कार्यकर्ता हमेशा कांग्रेस विरोधी इसीलिए रहे क्योंकि हमको पता है यह अगर किसी पिछड़े समाज के बहुजन समाज के दलित समाज के मुस्लिम समाज का विधायक जीतता हुआ जब देखते हैं ना तब ये अपने समाज के वोटरों को शिवसेना और भाजपा को सपोर्ट करने लगाते हैं इनको बीजेपी चलती है लेकिन इनको बहुजन वर्ग का दलित समाज का वंचित समाज का मुस्लिम समाज का नेतृत्व कबूल नहीं होता है ये हमने जमीन स्तर पे देखा है इसीलिए हमको लगता है कि भाजपा को रोकना है तो कांग्रेस की इस अकड़ को इस अहंकार को पहले तोड़ना पड़ेगा कांग्रेस इनको अपनी वोट बैंक मानती है बहुजन समाज को दलित समाज को मुस्लिम समाज को लेकिन कांग्रेस को अगर दो के अनुभव के बाद भी अकल नहीं आई होगी तो मुझे लगता है महाराष्ट्र की जनता को अगर वाकई भाजपा हराना है तो वो वंचित बहुजन के साथ आएगी क्योंकि कांग्रेस का समर्थक सेक्युलर जहन का था जो भाजपा को हराने के लिए 2014 में नाकाम हुआ 2019 में नाकाम हुआ अगर 2024 में उस सेक्युलर वोटर को नाकाम नहीं होना है फेल नहीं होना है तो मुझे पूरा यकीन है महाराष्ट्र में अली जनाब प्रकाश अम्बेडकर साहब की कयादत में यहाँ का तमाम वंचित तमाम दलित तमाम माइनॉरिटी और तमाम माइनॉरिटी मुसलमान और गरीब मराठा प्रकाश अंबेडकर साहब के साथ ताकत से खड़ा रहेगा और आपको हराने का काम करेगा वक्त के रहते संभल जाओ अगर आज संभल आपने बराबरी का दर्जा नहीं दिया बराबरी का मौका नहीं दिया वंचित बहुजन आघाड़ी को बहुजनों के वंचितों के मुसलमानों की का अगर आपने साथ नहीं लिया तो चौदह और उन्नीस के जिस तरह आप एक या दो से ज्यादा सीटें चुना के नहीं लाए एक ही सीट चुना के लाए वाली पार्टियों आप इतना घमंड क्यों है तुमको चौदह में दो ही सीटें चुना के लाए थे अड़तालीस में उन्नीस में एक ही सीट चुना के लाई वो भी शिवसेना से आए हुए कैंडिडेट को चुना खासदार लाए थे जो अब नहीं रहे तो आप आज वर्तमान परिस्थिति में जीरो खासदार वाली पार्टियों फिर भी तुमको इतना अहंकार फिर भी तुमको इतना घमंड क्यों है आपकी रस्सी जल गई अगर बल नहीं गए तो वो बल भी मिटे बिना 2024 में नहीं रहेंगे इसलिए अभी अपने आला कमान को हकीकत से अवगत कराओ यही अर्थ रहे यही रुकावटें यहाँ पर कमलनाथ ने जैसे एमपी के अंदर कांग्रेस को और राहुल गांधी को फुल फ्लैश फंक्शनिंग नहीं होने देकर भाजपा को मदद की इस महाराष्ट्र के कमलनाथ इस महाराष्ट्र के भाजपा के एदन, यही पृथ्वीराज चौहान है यही अशोक चौहान है और यही लोग हैं जो इन दलित मुस्लिम को नेतृत्व इनका एक्सेप्ट नहीं करते हैं स्वीकार्य नहीं करते हैं और ये सबको साथ में आकर भाजपा को हराने की शक्ति नहीं बनने दे रहे इन लोगों के लिए मुझे लगता है कि ये चुनौती है और हम आपको ये चैलेंज देते हैं वक्त के रहते संभल जाओ और सम्मान के साथ अली जना प्रकाश अम्बेडकर साहब को इंडिया आघाड़ी में और महाविकास आघाड़ी में अगर आप सहभागी नहीं करोगे तो आप तो हारोगे इसमें दो राय नहीं है लेकिन आपका वोट बैंक आज सेक्युलर पूरा वोट वंचित बहुजन आघाड़ी की तरफ आए बिना नहीं रहेगा इस बात का हमको तो यकीन है